जय जय श्री राधे। आप सभी का मेरे स्पिरिचुअल माइंड डायरी चैनल पर हार्दिक स्वागत है। आप सभी पर मेरी युगल किशोरी जी की कृपा, मेरी राधा रानी जी की कृपा हमेशा बनी रहे। तो दोस्तों, आज हम फिर आए हैं आपके सामने इस वीडियो में एक अलार्म के साथ। ना दोस्तों, आपको सुबह सुबह जगाने का हम बिल्कुल भी साहस नहीं करेंगे। हम बात कर रहे हैं यहाँ आपके पास कुदरती अलार्म की। खर्राटे आना। आप सभी जानते हैं कि कई बार कुछ कुछ व्यक्तियों को नींद में जब वो सोते हैं तो उन्हें खर्राटे आने लगते हैं। तो दोस्तों, यह हमारे लिए कुदरत का अलार्म है, जो कि हम स्वयं नहीं भरते। ये हमारी गंदी आदतें हमारी बॉडी में इस अलार्म को भर देती हैं और कुदरत हमें इसके लिए चेतावनी देता है। तो कुदरत खर्राटे द्वारा मनुष्य को अपनी जीवन शैली ठीक करने की चेतावनी देती है। ऐसे व्यक्ति आहार में सुधार के नियमित आसन, प्राणायाम, कसरत करें, परंतु वो दिन पर दिन कुछ ना कुछ ऐसा खाते रहते हैं एवं अपनी जीवन शैली को इतना लापरवाह और आलस्यपूर्ण बना देते हैं और अपनी सेहत से वो हाथ धो बैठते हैं। तो दोस्तों, आइए इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं इस कुदरती अलार्म की। क्योंकि जिस प्रकार हम अपनी घड़ी में अलार्म भरते हैं सुबह जागृत होने के लिए, उसी प्रकार कुदरत भी हमारे माता पिता के समान है। तो वो भी हमारे शरीर में इस खर्राटे के द्वारा एक अलार्म पैदा कर देता है, जो कि आपके लिए एक चेतावनी होती है। तो दोस्तों, 60% मनुष्यों में यह लक्षण या तो हाई बीपी के कारण, डायबिटीज़, कोलेस्ट्रॉल की अधिकता होगी, हृदय रोग जैसी बीमारियों के कारण पाया जाता है। ऐसे व्यक्तियों को मक्खन, मलाई, पनीर, दही, केला, फ्रिज का पानी, मिठाई, तली व चिकनी तथा चिकनाई वाले पदार्थ बिल्कुल भी नहीं खाने चाहिए। और दिन में सोना तो उनके लिए खतरे से खाली ही नहीं है। एयर कंडीशन में रहना या सतत एक जगह पर एक ही स्थिति में बैठे रहने जैसी आदत को बिल्कुल दूर से ही त्याग देना चाहिए। तो आप भी अगर इस खर्राटे से परेशान हैं तो दोस्तों, इन सभी चीज़ों को दूर से ही त्याग दें। तो आइए अब हम बात करते हैं इस वीडियो में कि अगर खर्राटे आने आपको भी शुरू हो गए हैं तो आपको क्या ऐसा करें आप जिससे आपका यह कुदरती अलार्म बंद हो जाए। तो दोस्तों, लेकिन इसके लिए आपको मेरी वीडियो को अंत तक अवश्य देखना होगा। तो हम इस वीडियो में बात करते हैं इस अनोखे नुस्खे की, जो कि आपके खर्राटों को दूर भगाएगा और आपकी सेहत को दुरुस्त रखेगा। तो इसमें सबसे पहले दोस्तों क्या करना होगा कि 20 ग्राम अदरक के रस, लगभग 4 चम्मच, जिसमें 5 ग्राम गुड़ मिलाकर सुबह खाली पेट 21 दिन तक आपको लेना होगा। आवश्यक हो तो 5 दिन के अंतर से दोबारा फिर वही 20 ग्राम अदरक के रस के साथ 5 ग्राम गुड़ मिलाकर सुबह खाली पेट फिर लें 21 दिन तक। इन दिनों में मिर्च, राई, मेथी, हींग जैसी गर्म वस्तुओं का सेवन ना करें। और जिन चीज़ों को खाने के लिए मैंने आपको अभी मना किया था, तो दोस्तों उन चीज़ों को कुछ दिनों के लिए त्याग दें एवं सतत या लगातार एक जगह पर, एक ही स्थिति में एक जगह पर ना बैठे रहें। तो दोस्तों, आपको मेरा ये कुदरती अलार्म का जो उपाय है वो कैसा लगा? प्लीज़ अगर आपको भी इससे फ़ायदा मिलता है तो प्लीज़ मेरे कमेंट बॉक्स में मुझे बताना ना भूलिएगा। जय जय श्री राधे, जय जय श्री कृष्णा, जय जय श्री कृष्णा, जय जय श्री राधे, जय जय श्री राधे।